दोस्तों, क्या आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही है कि इंस्टाग्राम पर जब भी आपको कोई वॉइस कॉल आता है तो आपको आवाज़ सुनाई नहीं देती है। तो इसको आप कैसे ठीक करेंगे, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको अपने इंस्टाग्राम ऐप में आ जाना है। ऐप में आने के बाद आपको यहाँ नीचे कोने में प्रोफाइल फ़ोटो दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप अपने प्रोफाइल में आइए। फिर आपको यहाँ ऊपर में 3 लाइन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आप सेटिंग्स में आ जाएंगे। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशंस का, इस पर आपको क्लिक करना है। नोटिफिकेशन में आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉल्स का, इस पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है वीडियो चैट्स, तो अगर ये ऑफ है तो आपको यहाँ से इसको ऑन कर देना है। जैसे अभी यहाँ पर हमने ऑफ कर दिया, तो अगर ये ऑफ रहेगा तो जब भी कोई आपको ऑडियो कॉल या फिर वीडियो कॉल करेगा तो आपको पता नहीं चलेगा। तो यहाँ पर आप कर दीजिए फ्रॉम एवरीवन, यानी कि इसको चालू कर दीजिए। फिर आपको यहाँ से बाहर आ जाना है। इसके बाद आपको आ जाना है मैसेज बॉक्स में, यानी कि डीएम बॉक्स में। अब जिसका भी कॉल आने पर आपको सुनाई नहीं देता है, उसके अकाउंट पर आप ऐसे पहले उंगली से 2-3 सेकंड के लिए दबा कर रखिए। फिर इस प्रकार से पॉपअप आ जाएगा। अब यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है म्यूट कॉल्स का, तो अगर ये म्यूट है, जैसे यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, अगर इस अकाउंट का कॉल म्यूट है तो इस प्रकार से लिखा हुआ आएगा अनम्यूट कॉल्स। तो अगर अनम्यूट लिखा हुआ आ रहा है तो इस पर क्लिक करके आपको अनम्यूट कर देना है। तो इस अकाउंट की तरफ से जब भी आपको कॉल आएगा तो आवाज़ सुनाई देगी, और अगर कॉल म्यूट रहेगा तो फिर आपको पता नहीं चलेगा। ये करने के बाद आपको यहाँ इंस्टाग्राम से बाहर आ जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पर आ जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। फिर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार का, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है ऐप नोटिफिकेशंस का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपके फ़ोन के सारे ऐप्स आ जाएंगे। तो यहाँ पर इंस्टाग्राम आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। इंस्टाग्राम पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर इंस्टाग्राम का नोटिफिकेशन सेटिंग ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड का, तो अगर ये बंद है तो इसको आप चालू कर दीजिए। फिर यहाँ पर एक ऑप्शन है वाइब्रेशन का, अगर ये बंद है तो इसको भी आप चालू कर दीजिए। फिर यहाँ नीचे में आइए। अब आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा वीडियो कॉल्स का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड का, तो अगर यहाँ पर कोई भी साउंड सेट नहीं है तो इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर रिंगटोन का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ लिखा हुआ है प्री इंस्टॉल्ड रिंगटोन्स, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर बहुत सारे रिंगटोन आ जाएंगे। तो यहाँ पर कोई अच्छा सा रिंगटोन सेट कर लीजिए जिसका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा फुल हो, ताकि जब भी कॉल आए तो आपको पता चल जाए। फिलहाल मेरे में रिंगटोन सेट है, तो यहाँ से हम बाहर आ जाते हैं। फिर आपको यहाँ नोटिफिकेशन वाले सेटिंग से बाहर आ जाना है। अब आपको यहाँ सेटिंग के अंदर ही एक और ऑप्शन मिलेगा, यहाँ लिखा हुआ है साउंड एंड वाइब्रेशंस, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप नीचे आइए थोड़ा सा। फिर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ लिखा हुआ है साइलेंस मीडिया इन साइलेंट मोड, तो अभी ये बंद है तो इसको आप चालू कर दीजिए। ये चालू करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है रिंगटोन का, अभी आप देख सकते हैं ये डिसेबल है। तो यहाँ से आप रिंगटोन कैसे फुल कर दीजिए। तो रिंगटोन का वॉल्यूम अगर कम रहता है तो भी कॉल आने पर पता नहीं चलेगा, तो इसको आप फुल कर दीजिएगा। बस इतना काम आपको कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ से बाहर आ जाना है। अब एक बार आप प्ले स्टोर में जाकर अपने इंस्टाग्राम को अपडेट कर लीजिएगा, उसमें कोई भी प्रॉब्लम होगा तो अपडेट से ठीक हो जाएगा। बस यही आपको करना है, तो कॉल आने पर आपको पता चल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से कर लीजिएगा, और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में जरूर से पूछ लीजिएगा।